हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज आपको दिखाने वाला हूँ कैरियर 17 TR डक्टेबल एसी। इसका साउंड आ रहा है, आवाज़ आ रहा है डक्टेबल से। अभी देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। अभी ये स्क्रू खोलेंगे, सामने का पतरा, इसके अंदर फिर देखेंगे क्या प्रॉब्लम है। मशीन चालू है, मशीन चालू है। अभी हम लोग स्क्रू ये खोल के चेक करेंगे। देख सकते हैं 23 पे डबल दोनों कंप्रेसर ऑन है, कंप्रेसर ऑन कंप्रेसर टू, दोनों कंप्रेसर चल रहे हैं। इसको ओपन करके देखेंगे हम लोग, स्क्रू खोल के। ये देख सकते हैं ये मोटर है और ब्लोअर चल रहा है। अभी बेल्ट चेक करते हैं, बेल्ट बराबर है क्या। देख सकते हैं अभी चालू है। इसको हम बंद करा के चेक करते हैं बेल्ट का। बेल्ट तो बराबर दिख रहा है मुझे, बेल्ट तो ओके। ब्लोअर भी चल रहा है, देख सकते हैं। और ये सामने जो है कूलिंग कॉइल है, कूलिंग कॉइल है। साउंड कर रहा है थोड़ा। ये देखते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। ओके गाइस, अभी इसको बंद कराते हैं हम लोग, फिर बेल्ट चेक करते हैं अच्छे से। पावर सप्लाई बंद कराते हैं। देख सकते हैं इसमें बेल्ट लगा हुआ है। अभी हम लोग बंद करा दिए हैं। देख सकते हैं बेल्ट तो बराबर दिख रहा है। 3 फेस का मशीन है ये। देख सकते हैं बेल्ट पूरा बराबर है, नया बेल्ट है। अभी बेल्ट का प्रॉब्लम नहीं है और जूनी हो गई है मशीन, बहुत पुरानी है, पुरानी मशीन है। इसमें जंग पकड़ लिया है। नीचे जो मोटर का बेस होता है, जिस पे मोटर रखी हुई है, अभी उसको हम लोग चेक करते हैं, देखते हैं क्या है उसमें। जंग पकड़ लिया है ना, तो थोड़ा ऊपर नीचे हो रही मोटर, वाइब्रेट मार रही है। बेल्ट का प्रॉब्लम नहीं है इसमें, बेस का प्रॉब्लम है। जो बेस है नीचे उसका प्रॉब्लम है। ये देख सकते हैं इसको। अभी ये जो सामने दिख रहा है एडजस्टेबल है, मतलब आगे पीछे मोटर कर सकते हैं। ये देख सकते हैं जिस पे मोटर रखी हुई बेस पे, उसकी मदद से हम लोग पाने की मदद से इसको आगे पीछे कर सकते हैं। देख सकते हैं ये पूरा जंग पकड़ के वो पतला हो गया है, जिस पर बेस पे रखी हुई है मोटर एंगल पे। इसके लिए वाइब्रेट हो रही, थोड़ा जगह मिल गया है, इसके लिए वाइब्रेट हो रही है मोटर। देख सकते हैं हम लोग चालू कराएं, अभी यहीं से आवाज़ आ रही है, खट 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 की आवाज़ आ रही है इसमें से। अभी इसको हम लोग पाने से थोड़ा पीछे लेंगे अपने लेफ़्ट साइड में, उसको अलाइनमेंट बराबर करेंगे। देख सकते हैं यहीं से आवाज़ आ रहा है मोटर को। ओके गाइस, वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर।